मुझे इतने डीएम्स आते हैं कि दीदी आप हांगकांग में रहती हो पर हमेशा इंडोमी सैलड ऐसी नूडल्स खाती हो, कभी कोरियन नूडल्स खाई है क्या? तो आज मैं आप लोगों को खा के दिखाती हूँ कोरियन नूडल्स, जो कि मैंने ये ली होती है 5 पैकेट इंडिया के लगभग 450 रुपए की। तो उसमें से मैं एक पैकेट बनाती हूँ क्योंकि इसका एक पैकेट ही बहुत ही ज्यादा होता है और इसके अंदर एक स्पाइसी सॉस होती है और एक इसका पाउडर फॉर्म वाला सैशे होता है। और बनाने के बाद इसको मिला देती हूँ, जो कि देखो इतनी स्पाइसी है, इतनी चीजी है। इसके ऊपर ऑफ कोर्स मैं अंडा खा लेती हूँ। और आगे की जो रिकॉर्डिंग थी उसको मैं करना भूल गई, तो ओके बाय बाय।